नमस्कार, स्वागत है आपके अपने मिक्स रसोई रेसिपी चैनल में। हम बना रहे हैं आज दही वाली मसाला भिंडी। तो यहाँ पे हमने 250 ग्राम भिंडी ली है, 100 ग्राम दही लिया है, 1 चम्मच जीरा लिया है, 1 चम्मच राई ली है, 1 चम्मच पिसा धनिया लिया है, आधी चम्मच हल्दी ली है, आधी चम्मच गरम मसाला लिया है, 1 चम्मच नमक लिया है। इसी के साथ में हमने लिया है 4 प्याज, 4 से 6 लहसुन की कलियां ली, 4 से 5 हरी मिर्च ली है, 1 अदरक का टुकड़ा लिया, 2 टमाटर लिए हैं। यहाँ पे हमने मिक्सी का जार लिया है, तो हम इसमें टमाटर को पीस लेंगे। हमारे पास बड़ा मिक्सी का जार है, आप चाहें तो छोटे मिक्सी के जार में भी पीस सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा बारीक ना पीसें। इसके साथ में हम अदरक और हरी मिर्च भी पीसेंगे। इसी के साथ में हम लहसुन डालेंगे। इसके साथ में हरी मिर्च आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपको तीखा पसंद हो तो तीखा कर लें हम उसी हिसाब से। हमने मसाला पीस लिया है, हमने इसे ज़्यादा बारीक नहीं किया। आप चाहें तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हमने अदरक लहसुन डाला है, इसमें हमने पेस्ट नहीं डाला। तो यहाँ पे हम प्याज को थोड़ा सा बारीक बारीक काट लेंगे। यहाँ पे हमने भिंडी को अच्छी तरह से धो लिया था, साफ़ करके 2-3 पानी से, 2 बार 3 बार पानी से। अब हम भिंडी को काट लेंगे। तो भिंडी को हम पीछे जो आगे का हिस्सा होता है उसे कट कर देंगे, निकाल देंगे। और अगर ज़्यादा बड़ी भिंडी हो तो आप इसको इस तरीके बीच से काट दें। सारी भिंडियों को हम इस तरीके से काट लेंगे। यहाँ पे हमने भिंडी इस तरीके की काटी है। आप चाहें तो गोल शेप और लंबी जैसी आपको पसंद हो आप उस हिसाब से काट सकते हैं। यहाँ पे भिंडी तलने के लिए तेल डालेंगे। हमने भिंडी तलने के लिए 2 बड़े चम्मच तेल लिया है। तेल हमारा गर्म हो जाए, इसमें हम भिंडी फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे तेल गर्म हो चुका है, हम अपनी भिंडी को फ्राई कर लेते हैं। भिंडी को फ्राई करने से क्या होगा, जो इसमें पानी छोड़ती है भिंडी वो मसाले में नहीं छोड़ेगा। भिंडी को हमें 1 से 2 मिनट ही भूनना है, फ्राई करना है। भिंडी को हमें हाई फ्लेम पर भूनना है। हमारी भिंडी भून चुकी है। भिंडी भून चुकी है तो हम इन्हें निकाल लेते हैं। गैस का फ्लेम हम कम कर देते हैं। जिस तेल में हमने भिंडी फ्राई की थी उसी तेल में हम सब्जी बनाएंगे। गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे। तेल गरम है तो इसमें हम 1 पिंच हींग डाल देते हैं। हींग के साथ में हम इसमें जीरा डाल देते हैं। जीरे को अच्छे से तड़कने देंगे। इसके बाद में हम राई डाल देंगे। राई आप अगर डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं डालना चाहते, अगर आप राई नहीं खाते तो आप ना डालें। गैस का फ्लेम हम हाई कर देंगे थोड़ा। इसी के साथ में हमने प्याज बारीक कट की थी वो डाल देंगे। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक तलना है। प्याज हमारी गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। देखिए, इसके साथ में जो हमने अदरक लहसुन और टमाटर और हरी मिर्च को पीसा था तो हम उसको डाल देंगे। तो हमें 2 मिनट तक भूनना है।
हमने यहाँ पे लाल मिर्च का यूज़ नहीं किया है, आप चाहे तो कर भी सकते हैं। गैस का फ्लेम हम कम कर देंगे। 2 मिनट हो चुके हैं, तो अब हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे। सूखे मसाले में हम यहाँ पे हम धनिया पाउडर डालेंगे, इसके साथ में हल्दी पाउडर, यहाँ पे हम गरम मसाला पाउडर डालेंगे, नमक डालेंगे। इनको हम थोड़ा सा भून लेंगे। यहाँ पे हम 1 कप के करीब पानी डालेंगे। गैस का फ्लेम हम कम रखेंगे और हमने दही को फेंट लिया है अच्छे से। हम दही डालते ही इसको लगातार चलाएंगे, वरना जो हमारा दही है वो फट सकता है, तो आप इस चीज़ का ध्यान ज़रूर रखें। अगर आपने इसको चलाना छोड़ दिया तो आपको दही बिल्कुल से ही फट जाएगा, भिंडी है वो बेकार बन जाएंगी। भिंडी का जो टेस्ट है वो ख़राब भी हो सकता है। इसे हमें थोड़ा सुखाने तक भूनना है। तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स दही हमारे मसाले में अच्छे से मिक्स हो चुका है और जो कढ़ाई में तेल भी आ चुका है। हम इसमें भिंडी है हम इनको डाल देते हैं। भिंडी को हमें अच्छे से मसाले में मिक्स करना है। कि मसाले में अच्छे से मिक्स हो चुकी है भिंडी। भिंडी को अच्छे से मसाले मिक्स करके इसको हम 5 मिनट के लिए कवर कर देते हैं। हम 5 मिनट के लिए कवर कर देते हैं भिंडी को लो फ्लेम पर। 5 मिनट हो चुके हैं तो हम भिंडी को चेक कर लेते हैं। ये भिंडी हमारी बनकर रेडी है। गैस बंद करते हैं, सर्व करते हैं। दही भिंडी मसाला बन के रेडी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। और नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं आपको हमारी मसाला दही भिंडी कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।